अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फादा आफ्ताब और आप देख रहे हैं टेक्नोफादी यूट्यूब चैनल। आज मैं अपने वीडियो के साथ हाजिर हूं। आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूं एक रिंग लाइट की, जो कि मेरे पास इस टाइम इस बॉक्स में मौजूद है। इसकी अनबॉक्सिंग मैं आपको आगे चलकर दिखा देता हूं। दोस्तों ये मैंने Daraz.pk से ऑनलाइन ऑर्डर की है। ये मुझे मिली है 870 रुपये की। ये है तो 799 रुपीज़ की और साथ में मुझे इसकी डिलीवरी चार्ज है 69 रुपीज़। टोटल होते हैं 868, मगर मैंने जो पे किए हैं वो है 870। और आगे मैं वीडियो में आपको बताऊंगा इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में, इसकी लाइट कम ज़्यादा, इसका मोबाइल होल्डर, हर चीज़ की आपको मुकम्मल डिटेल के साथ बताऊंगा ये क्या है, तो ये कैसे काम करेगी, इसकी लाइट अच्छी है, 870 रुपये में ये फ़ायदेमंद है या नहीं। अगर मैं ऑफलाइन मार्केट्स में देखता तो शायद मुझे महंगी मिलती या सस्ती भी मिल सकती थी, ये तो मुझे कंफर्म नहीं पता है। मगर ऑनलाइन मैंने लिया तो मैं इस पर बहुत ज़्यादा खुश हूँ। एक अच्छी चीज़ मुझे मिल गई है 870 रुपये में। तो वीडियो शुरू कर लेते हैं। शुरू करने से पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लें और साथ के बेल के आइकन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि आपको न्यू आने वाली वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहें। तो चलिए दोस्तों चलते हैं इसकी अनबॉक्सिंग की तरफ। जी तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका बॉक्स, मेरी डिटेल लिखी हुई है इसके ऊपर। बैक साइड के ऊपर कुछ भी नहीं है, मंगवाया दराज से है, मगर जो पैकिंग हुई है वो TCS वालों की। इसको मैं ना कर लेता हूँ ओपन करने के लिए। इसको मैं करता हूँ ओपन तो आपको दिखाता हूँ। ये देखें गाइस, ये ना शॉपर तो मैंने उतार लिया है, अब बाकी इसको ओपन करके देख लेते हैं। अल्लाह करे बिल्कुल ठीक प्रोडक्ट ही निकले इसमें से। लाइट निकल आई है बॉक्स के अंदर और कुछ भी नहीं है। बॉक्स मेरे ख्याल से उल्टा पैक किया हुआ है, लाइट वगैरह के अंदर है इसके अंदर। बाकी जो इसके साथ मिला है वो मुझे मिला है एक मोबाइल होल्डर, जो कि क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है, वज़नी भी है। उसके बाद ये जो है ट्राइपॉड के लिए, उसके बाद लाइट की तार भी मुझे सही लग रही है, इतनी अच्छी क्वालिटी नहीं है, मतलब नॉर्मल है। उसके बाद ये देख सकते हैं लाइट प्लास्टिक की है, मगर है साइज़ वगैरह इसका ज़बरदस्त है। बाकी इसको मैं करता हूँ जो सेट करता हूँ ट्राइपॉड के साथ, फिर चला के आपको दिखाता हूँ। जी तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास है फ़ोन चार्जर का अडोप्टर और साथ में रिंग लाइट। दोस्तों मैं पहले क्लियर करता चलूँ, ये जो नीचे ट्राइपॉड लगा हुआ है मैंने अलग से ऑफलाइन बाई किया था, इसकी भी मैंने अनबॉक्सिंग वीडियो बनाई हुई है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। अब ये देखिए जो वायर है इसको मैं लगाता हूँ अडोप्टर के अंदर और स्विच में लगाने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। जी तो दोस्तों ये देख सकते हैं आप, मैंने इसको स्विच में लगा दिया है। स्विच में लगाने के बाद यहाँ पर जो इसका रिमोट है, इसके ऊपर 3 ऑप्शन है। देखिए जब मैंने स्विच में लगाया तो एक लाइट ऑन हो चुकी है, ये जो ब्लू वाली है ये है पावर ऑन के लिए, ये जो इसके नीचे वाला बिल्कुल ये है लाइट को कम करने के लिए, जिसका मोड चेंज करने के लिए, लाइट ज़्यादा करने के लिए। ये देखिए मैं यहाँ से ऑन करता हूँ लाइट। दोस्तों ये देख सकते हैं इसकी लाइट की क्वालिटी वगैरह बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। इसका मैं कलर चेंज करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए इसका एक कलर ये है और एक वाइट में, यानी कि 3 कलर्स में आती है। उसका ये देखिए लाइट फुल है इस टाइम। इसको मैं कम करता हूँ इसके माउस के बटन के साथ, ये देखिए तो ये देखिए ये कम हो चुकी है। अब अगर मैं इसको ज़्यादा करूँगा तो ये ज़्यादा हो चुकी है। तो ये काफ़ी ज़बरदस्त है। 870 रुपये में एक लाइट मुझे तो काफ़ी ज़बरदस्त लगी है। 10 सेंटीमीटर यानी कि 10 इंच की, सॉरी 26 सेंटीमीटर यानी कि 10 इंच की है भी काफ़ी ज़बरदस्त है, कूल है, मतलब कि आपकी नॉर्मल वीडियोज़ बनाने के लिए काफ़ी ज़बरदस्त है। तो उम्मीद करूँगा कि आपको अच्छी लगेगी। जी तो दोस्तों देख लिया आपने इसकी अनबॉक्सिंग मैंने दिखाया कि लाइट के बारे में। लाइट बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। लाइट की जो क्वालिटी है कम ज़्यादा भी हो रही है, वो तो हमने वीडियो में देख ही लिया है, कम ज़्यादा भी हो रही थी। उसके बाद इसमें 3 मोड्स है, इसमें 3 कलर हैं। लाइट की जो फुल स्पीड में चला तो काफ़ी ज़बरदस्त किस्म की लाइट है, अभी भी चल रही है। ये लाइट के साथ वीडियो शूट हो रही है, काफ़ी ज़बरदस्त है। जो तार है इसकी वो थोड़ी सी नॉर्मल क्वालिटी की, ज़्यादा अच्छी नहीं है, मगर फिर भी ज़्यादा लाइक है। मुझे तो बहुत ज़्यादा पर्सनली ज़बरदस्त लगी है। इसका जो रोटेशन करने वाला वो जो आप उसको माउंट कह सकते हैं, माउंट करने वाला वो ज़बरदस्त बटन है, वो काफ़ी ना इसका वजनी सा है। उसके बाद जो मोबाइल होल्डर है उसकी क्वालिटी भी बड़ी ज़बरदस्त है। तो उम्मीद रहा हूँ कि आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी उसको लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।